दोस्तों, ये लड़का वीडियो गेम खेल रहा था। तभी उसकी माँ उसके लिए एक छोटा सा कुत्ता लेकर आई। कुत्ते को देखकर लड़का बहुत खुश हो गया। कुत्ता उसके पास आकर उसे चाटने लगा, जिससे परेशान होकर लड़के ने उसे नीचे फेंक दिया। तभी कुत्ते की नजर एक छोटी गेंद पर पड़ी, जिसे वह उठाकर लड़के के पास ले आया। लड़के ने गेंद को लात मारी और वह गेंद दूर चली गई। कुत्ता उसके पीछे भागने लगा। बार बार गिरते और रुकते हुए वह गेंद का पीछा करता रहा। अंत में गेंद एक पेटी में जा गिरी, जिसमें कुत्ता फंस गया। कुत्ते ने किसी तरह खुद को पेटी से बाहर निकाला और गेंद लेकर वापस लड़के के पास आ गया। लड़के ने कुत्ते की समझदारी को सराहा और गेंद को अपनी जेब में रख लिया। जब वह बाहर जाने लगा तो कुत्ता उसके पीछे पीछे चल पड़ा। लड़के ने मुड़कर देखा और यह देखकर बहुत खुश हुआ। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।